Hi, I'm Tushar Dalvi and you're watching me on Nation Next. Subscribe to Nation Next YouTube channel and press the bell icon to get regular updates from Nation Next. Hello sir, welcome to Dialogue at Nation Next. Thank you. You have been in the industry for a long time. You are one of the most recognizable faces in the industry. You have, your face has that instant recognizable value. From the time that you started acting till now, what kind of changes, what kind of, you know, evolution have you seen in Marathi cinema? The evolution has been tremendous. I remember my first film, it was released in 92. It was called Jivalaga. And that time, I still remember the camera sound, the array, and each time when the camera used to start, roll, the trrr, that kind of sound, it was like when I was giving my first shot, I still remember because I was new to this. It was not that I had any kind of background or some family member or some remotest of friends also was not from the industry. So I didn't know any of the things. I mean, it was all new for me, total new. And when it all it started, mother, so the sound, it just disturbed me. I thought something has happened. I mean, some short circuit or something has happened. And then, the director very patiently told me, no, this is the sound. And slowly, I started getting familiar, understanding, learning. So that was the thing, as a basic thing. So the technology has changed so much. I mean, for example, there was no video assist that time. Nowadays, you just shoot and you can see it in the monitor. And suppose if you want to play it again, you can rewind the thing, you can see, and then you can improve. This thing was not good or not proper. Or we can go a bit different, or we can increase this, we can decrease that, whatever. But that time, the total vision or the total judgment of the director and the cameraman was supreme. When the director used to ask the cameraman, it's okay for me, is it okay for you? So when the cameraman said okay, that means yes, it is okay. So what I mean to say, it was all judgmental. So you needed to really, really be very alert, very concentrating on it. And as you know, in the films, we don't shoot it linearly, right? So suppose if I am shooting scene number 8 today and maybe scene number 32 tomorrow, maybe after a month, I am shooting scene number 9. So I need to have, but when you will see the film, it will all be in a sequence. So I need to have that continuity. And I don't, as I told you, I can't just check it. Hey, wait a minute. What I done, let's just see. And what was my attitude and what was my intensity and what was my frame of mind of the character in scene number 8. So I can take it further from that a month later. So it all had to be in your mind. You had to really be very attentive. And I think that was challenging also. I still miss this. Did that help you perfect your art in a more appropriate way? But because aapke paas jab ek option hota hai, aap piche jaake dekh sakte hai. Aapke dimag mein ek option hai ki aap isko sahi wapas bhi kar sakte agar nahi hua to. But when you don't have that option, you think that I have to get it perfect in just one go. So aapko kya lagta hai ye technical advancement jo hai, ye industry mein actors ko ya jo artist hai unko ek cheez ke liye rokta hai ki thoda wo perfection ki taraf utna mehnat nahi karna padega unko. नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता. आई थिंक एवरीथिंग हैज़ गॉट टू साइड्स टू इट. तो अभी देखिए, टेक्नोलॉजी भी इतनी डेवलप हुई है, होते जा रही है एवरी डे. देर आर सो मेनी न्यू थिंग्स कमिंग, सो वी कैन स्टॉप दैट. और आपको नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल तो करना ही चाहिए, बिकॉज इट इज़ फॉर द बेटरमेंट. एंड यू जस्ट कांट से कि भैया अभी इतना डिजिटल आ गया तो नहीं, मैं तो भैया कोडाक पे ही शूट करूंगा, तो मैं फिजी पे, इट इज़ नॉट हैपनिंग, राइट? सो ऐसा नहीं कि आपको टाइम के साथ तो चेंज होना जरूरी है. दैट इज आई थिंक द बेसिक थिंग ऑफ life. I mean, why only films or any art form? पर ऐसा मैं नहीं मानता कि ईजी हो गया है, लेकिन हाँ, एक पर्सनल लेवल पे मैं कहूँगा कि चैलेंज थोड़ा मुझे कम लगता है. ऐसा लगता है कि हाँ ठीक है, हम लोग वो कर सकते हैं. पर अगर उसका, मुझे लगता है कि दैट इज़ अ वेरी पर्सनल थिंग, दैट यू शुड यूज इट इन अ पॉजिटिव मैनर. ऐसा नहीं होना चाहिए कि अरे यार चल है ना, फिर एक चलता है वाला एटीट्यूड अगर इससे आ जाए तो आई थिंक वो ठीक नहीं रहेगा. बिकॉज हमारे परफॉर्मिंग आर्ट्स में वो चलता है वाला एटीट्यूड चलता नहीं है. बिकॉज अगर आपने चलता है ऐसा एटीट्यूड दिखाया तो ऑडियंस बोलेगी भाई हमें नहीं चलता.
आपको चलना होगा ठीक है तो आप भैया तो ठीक है, लेकिन आप जहाँ पे चलेगा वहाँ पे जाइए। सो मुझे लगता है कि ऐसा नहीं है, लेकिन एक है कि इसका जो मतलब टेक्नोलॉजी जो इतनी अभी डेवलप हुई है हो रही है उसका फ़ायदा डेफिनेटली है उससे, लाइक यू नो विजुअली इतना सब कुछ वो हो गया है टेक्नोलॉजिकली, मतलब साउंड हो या म्यूज़िक हो या एनी लाइक यू नो सेटिंग जैसा वो एडिटिंग हो, ये सारी जो टेक्निकल चीज़ें हैं वो इतने भी एडवांस्ड हो गई हैं। तो एक अभी अच्छा है मुझे लगता है कि लाइक इवन फॉर रीजनल फिल्म मराठी फिल्म यू कैन लाइक यू नो कंपेयर टू एनी ऑफ द हिंदी और वाई हिंदी एनी ऑफ द बॉलीवुड और हॉलीवुड फिल्म ऑल्सो, बिकॉज जो हमारे टेक्नीशियंस हैं वो भी इतने एडवांस्ड हैं। तो डेफिनेटली एक लेवल जो है, एक जो मतलब दर्जा है वो डेफिनेटली उसका ऊपर गया है, तो इसका फ़ायदा बहुत हुआ है। लेकिन एटीट्यूड अगर वैसा हो तो मुझे लगता है फिर आपके काम के प्रति अगर आपका वो एटीट्यूड रहा, वो सिंसियरिटी, तो कभी भी टेक्नोलॉजी कितनी भी एडवांस्ड हो जाए उसके लिए तो कोई मतलब लाइक नो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, तो वो नहीं होना चाहिए बस। 90s में रेणुका शहना जी के साथ में एक आपका शो आया था मिसेज माधुरी दीक्षित, बहुत प्यार दिया लोगों ने उस शो को, आज भी याद करते हैं। आपका कैरेक्टर था चंपक दीक्षित, उसको भी याद करते हैं आज। इट वॉज अ वेरी लाइट यू नो हार्टेड एंड वेरी फील गुड काइंड ऑफ, दैट्स व्हाई वेरी फील गुड काइंड ऑफ फीलिंग टू इट। बट आजकल हम लोग टेलीविजन पे शोज़ देखते हैं तो बहुत ऐसे शोज़ नहीं बनते, तो उस समय के लोग जहाँ ये ऐसे शोज़ देखना मिस करते हैं, क्या आप जैसे एक्टर्स जो ऐसे शोज़ में काम कर चुके हैं, आप भी मिस करते हैं ऐसे स्क्रिप्ट ऐसे शोज़ करना? हाँ डेफिनेटली बहुत मिस करते हैं। अभी क्या कहें, मतलब टाइम्स हैव चेंज्ड कहें या जो ऑडियंस का टेस्ट हैव चेंज्ड, अभी वो आई एम नॉट अ मार्केटिंग पर्सन, तो वो जो एनालिसिस हम पढ़ते हैं कि लाइक यू नो ऑडियंस वुड लाइक टू सी दिस, दैट्स व्हाई चैनल से कि हम ऐसे ऐसे सब्जेक्ट्स लाते हैं या लोगों के सामने हम पेश करते हैं। तो अभी इसका रीज़न तो मुझे लगता है जो मतलब जैसा है कि पहले मुर्गियाँ पहला अंडा, मतलब वो वाला सोरा सिचुएशन है कि हम हमेशा कहते हैं कि नहीं लाइक यू नो वी वुड वांट टू डू समथिंग डिफरेंट, और ये और ऑडियंस भी हम जब मिलते हैं तब कहते हैं कि नहीं नहीं हम बोर हो चुके हैं यार वही वही देख के, वही सास बहू ड्रामा देख के, तो हमें कुछ अलग चाहिए। और जब कुछ अलग होता है तो उतना रिस्पॉन्स या रेटिंग, क्योंकि सब इट्स अ कमर्शियल एंगल, वी कांट लाइक यू नो इग्नोर। तो रेटिंग अगर किसी प्रोग्राम को नहीं मिली तो चैनल ऑब्वियसली वो कितना सस्टेन कर पाएगा। तो अभी ये जैसा मैंने कहा सिचुएशन का, इसका रीज़न तो मैं नहीं जानता, बट हाँ एज एन एक्टर मैं डेफिनेटली मिस करता हूँ, क्योंकि वो जो एक जैसा आपने कहा फील गुड या स्लाइस ऑफ लाइफ वाला, बिकॉज मुझे ऐसा नहीं लगता कि जो सीरियल में दिखाते हैं, जो मतलब हमारे देश के ज़्यादातर या ज़्यादा प्रतिशत लोगों के घर में सास बहू का ऐसा रिलेशन होगा, ऐसा मैं जानता नहीं, अगर ऐसा होता तो मुझे लगता है कि बहुत ही प्रॉब्लम हो जाता। लेकिन फिर भी लोग अब शायद मे बी उसी वजह से होगा कि लाइक यू नो दे वांट टू सी समथिंग डिफरेंट और समथिंग अ बिट लाइक यू नो मेलोड्रामेटिक, दैट्स वाई दे लाइक इट, या मुझे पता नहीं, या तो लोगों के पास अभी आजकल इतने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इतने सब टेंशन्स हो गए हैं, तो अभी लोगों को मतलब ऐसा है कि यार वी वांट समथिंग, या अभी यानी समथिंग लाइक यू नो विच वी आर नॉट पार्ट ऑफ और विच आर स्लाइस ऑफ लाइफ, या ऐसी है कि जो छोटी छोटी सिचुएशंस जो पहले जैसा आप कह रहे हैं कि सब्जेक्ट्स वैसे डेवलप होते थे, वैसे स्क्रिप्ट्स लिखी जाती थी, आई थिंक वो एक ऐसा ऐसे शोज होते हैं जो आपको एक्चुअली रियलिटी दिखाते हैं। जैसे मराठी सिनेमा के भी बारे में बोलते हैं कि मराठी सिनेमा में एक्चुअली आप जो देखेंगे वो वही है जो असल ज़िंदगी में होता है। इफ़ यू आर शोइंग अ फार्मर, दैट फार्मर वोंट बी ग्लैमरस, इट विल बी शोन द वे इट इज़। जैसा आप कह रहे हैं बिल्कुल सही है कि इसमें मैं मानता हूँ कि मराठी सिनेमा, और वाई मराठी रीजनल फिल्म्स आल्सो ऑल ओवर पैन इंडिया, कि मतलब मलयालम फिल्म को आप ले लो या लाइक यू नो बंगला फिल्म्स आप ले लो, अगर आप देखेंगे तो एक उसमें एक बहुत ही रियलिज्म या बहुत ही एक जो रियलिटी है उसको डिपिक्ट करने की कोशिश की जाती है, जो आम आदमी की आपकी हमारी जो कहानियाँ होती हैं उनको डिपिक्ट करने की हमेशा कोशिश की जाती है। पर अभी वो भी है किसी अपने देश में ही कि सिनेमा इज़ बिग, राइट, आई मीन इट इज़ लार्जर देन लाइफ, तो ऐसा है कि हमें आदत भी उसी टाइप की सिनेमा की है, ओवर द ईयर्स हम उस टाइप का ही सिनेमा ज़्यादा देख रहे हैं। बट आई थिंक दैट सिचुएशन हैज़ स्टार्टेड चेंजिंग, और उसके लिए मैं मानता हूँ कि बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन मराठी या अदर सारी रीजनल लैंग्वेजेस के सिनेमा जो है उनका रहा है। और अभी हिंदी में भी आप देखेंगे कि मेन स्ट्रीम में ऐसे सब्जेक्ट्स आ रहे हैं, ऑफकोर्स इतना नहीं कि मतलब टोटल इट हैज चेंज्ड, बट डेफिनेटली द बिगिनिंग हैज बीन मेड, और धीरे धीरे वो डेफिनेटली चेंज होगा, लोगों की टेस्ट बदल रही है, लोग ऐसे मतलब
छोटी फिल्में हो या ऐसे टाइप की सब्जेक्ट की फिल्में हो, वो प्रोड्यूस हो रही हैं, लोग देख रहे हैं, लोग सराह रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, तो ऐसा है कि ये धीरे धीरे बदलेगा. और मुझे लगता है कि दोनों, मतलब एक ऐसा होना चाहिए कि दोनों अलग अलग, अगर मुझे भाई आज मुझे मूड है कि मैं ऐसा मतलब टोटली एक मसाला कमर्शियल फिल्म देखूं तो वो भी उतनी ही चले, और ये ऐसी तो वो भी उतनी ही चले. आई थिंक दैट विल बी एन आइडियल सिचुएशन. ऑडियंस इज वेल द ऑडियंस. अगर ऑडियंस की भी सर बात करें, जैसे हम पहले भी हम बात कर रहे थे, आप को एक, आप बहुत एक रिकग्नाइजेबल फेस है, बहुत एक इंस्टेंट रिकग्नाइजेबल वैल्यू है आपके फेस को. इवन इफ योर फेस हैज अ यू नो रिकग्नाइजेबल वैल्यू, इट्स नॉट वेरी इजी टू बिकम अ वेरी हाउस होल्ड नेम. सो पीपल मे रिमेंबर यू एज चंपक दीक्षित और द पर्सन ओके आई हैव सीन हिम इन दिस मूवी, तो दे रिकग्नाइज यू, बट दे माइट नॉट नो द नेम. सो डू यू थिंक दैट इट्स अ यू नो काइंड ऑफ यू नो लैक ऑफ अवेयरनेस ऑन द ऑडियंस पार्ट एज वेल? नो, आई वुडंट से इट इज लैक ऑफ अवेयरनेस. और वो ज़्यादातर क्या होता है ना कि व्हेन इट इज़ अ टीवी शो, इट इज़ अ टीवी सीरियल, तो ऑब्वियसली टीवी सीरियल या सीधा हम जब कोई टीवी सीरियल करते हैं तो हम मतलब लोगों के सीधा लिविंग रूम में घुस जाते हैं या बेडरूम में घुस जाते हैं, तो क्या होता है एक डेफिनेटली अपनापन बहुत लगता है कि ऐसा लगता है अरे ये तो मतलब मैं इसको जानता हूँ, ये तो मतलब मेरा. आपके साथ कभी हुआ है ऐसा कि कोई आपको मिल गया कहीं पे, आप जा रहे हो और आपने बोला अरे अरे आपको देखा है, आपको देखा है? नहीं वो, लेकिन एक कैसा हुआ है कि जो है कि इतने सालों से जो भी काम मैं करते आया हूँ या कोशिश की है कि एक थोड़ा अच्छा काम करूँ जो लोगों को पसंद आए, लोगों को कुछ अलग अलग डिफरेंट दे सकूँ, वैसी कोशिश रही है. तो रिकग्नाइजेबल फेस जैसा आपने कहा वो तो है, लेकिन एक मेरे लिए वो लकी मैं अपने आप को मानता हूँ कि एक तो क्या ना कि उस एरा के जो मतलब एक्टर्स थे वो ज़्यादातर कैरेक्टर के बजाय नाम एक्टर्स के लोगों को मालूम थे. अभी आजकल क्या होता है कि आजकल अगर आप टीवी सीरियल देखोगे तो एक्टर्स का मतलब स्क्रोल भी नहीं आता, एंड क्रेडिट भी नहीं आता. सो दैट्स अ वेरी सैड पार्ट. बट अभी ऐसा हुआ है कि पहले मतलब जैसा अगर आपको याद होगा कि आप जिस एरा की बात कर रहे हैं तो उसमें बाकायदा एक्टर का फेस आता, उसका नाम आता, तो कैरेक्टर का नाम भी पता होता और एक्टर का नाम भी पता होता लोगों को. लेकिन बाद में धीरे धीरे फिर सिर्फ नाम आते गए, फिर वो एंड क्रेडिट पे आता गया, फिर एंड स्क्रोल बहुत ही फास्ट बढ़ता गया बिकॉज वो इमीडिएटली नेक्स्ट शो चालू करना है, और धीरे धीरे अब तो नाम ही नहीं आते. तो मुझे लगता है कि हम उस जनरेशन के एक्टर्स हैं वो लकी हैं कि लोगों को मतलब हम नाम से भी जानते हैं, कैरेक्टर के वजह से भी जानते हैं. और मेरा वो एक और भी मैं चांद मुझे लगता है कि एक अच्छी बात रही है कि मैं लगभग सारे मीडियम्स में काम करता हूँ, काम कर चुका हूँ. तो मतलब कैसा है कि थिएटर हो या फिल्म अगर हो तो वो आई थिंक दैट इज़ ऑलमोस्ट लाइक आई वुड से दैट इज़ लाइक यू नो अ परमानेंट काइंड ऑफ रिकॉल, अ परमानेंट काइंड ऑफ मेमोरी. अगर आपका कोई प्ले या अगर आपका आपकी कोई फिल्म लोगों को पसंद आए तो आपको एक्टर याद रहता है, उसका नाम याद रहता है. वेयर एज अगर आपको सीरियल ज़्यादा पसंद आए तो वो आपको कैरेक्टर का नाम लोगों के दिमाग में एकदम वो छप जाता है बिकॉज एवरी डे लाइक यू नो यू हैव बीन सीइंग और यू हैव बीन लाइक यू नो वो वही मतलब अगर जैसा बोल रहे हो कि अगर आप कोई सीरियल देख रहे हो चंपक चंपक अगर आप 15 बार सुनोगे तो नेचुरली वो होगा. लेकिन अगर समझो आप मेरी कोई फिल्म देखते हो तो डेफिनेटली होता है कि अरे हाँ ये तुषार देवी लोग जानते हैं. तो मेरे बारे में मुझे लगता है कि मैं लकी रहा हूँ कि सारे मीडियम्स में काम करने के कारण ऐसा नहीं हुआ है कि लोग जस्ट लाइक यू नो मी बाय माय कैरेक्टर नेम बट दे नो मी बाय माय नेम एज वेल. जो आजकल के सिर्फ टीवी वाले जो एक्टर्स हैं, सिर्फ टीवी में काम करते हैं, उनके साथ डेफिनेटली आप जो कह रहे हैं ये प्रॉब्लम होती है. सर अभी चंद्रकांत कुलकर्णी जी का प्ले है हैमलेट, द प्ले इज़ गेटिंग अ लॉट ऑफ गुड रिव्यूज़ और बहुत बड़े सेटअप पे प्ले को ऑर्गेनाइज किया गया है. आप हैमलेट में क्लॉडियस का रोल प्ले कर रहे हैं विच इज़ हैमलेट स्टेप फादर. सो व्हेन यू वर अप्रोच फॉर द रोल, फर्स्ट ऑफ ऑल आई मीन व्हाट वाज योर रिएक्शन, हाउ हैज़ योर एक्सपीरियंस बीन व्हाइल वर्किंग फॉर दिस प्ले? चंद्रकांत कुलकर्णी सर कॉल्ड मी फॉर द रोल लाइक यू नो आई वॉज ऑब्वियसली ओवरहेल्म्ड. And I was not the first choice because that was the time when my some project was on, and so like you know I didn't have the time. But when he called me that time, like my project had just ended, and I had time. So obviously I was really overwhelmed. Number A, it is a Shakespeare play. It is like you know the world's greatest writer. I mean any actor's like you know dream. और मेरे बारे में थोड़ा सा ऐसा हुआ है कि मैं अपने आप को एक चीज़ के लिए खुशनसीब मानता हूँ कि शायद मतलब आई डोंट आई एम नॉट लाइक यू नो वेरी गुड विथ हिस्ट्री ऑफ लाइक यू नो
all the artists of Marathi theater and stuff like that. But main shayad Marathi theater ka ya Marathi akela abhineta hoon jo Shakespeare ke char natakon mein kaam kar chuka hoon. तो कैसे कि जब मैं मतलब कॉलेज में था, मेरी शुरुआत जब हुई थी तब महाराष्ट्र में जो अपनी स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से आज भी होती है महाराष्ट्र राज्य नाट्य स्पर्धा उसे कहते हैं, वो एवरी ईयर लाइक यू नो इट इज़ कंडक्टेड बाय द स्टेट गवर्नमेंट, तो उसमें मेरा ओथेलो वो पहला प्ले रहा जो मतलब मैं कॉलेज में था और तभी विजय केंकरे सर ने इसे डायरेक्ट किया था. तो विजय केंकरे जी ने मुझे पूछा कैसे से मैं प्ले कर रहा हूँ, तो कॉलेज में था मैं, बस अच्छा लग रहा है नाटक में काम करना अच्छा लगता है, इंटर कॉलेजिएट में हिस्सा ले रहे हैं, कंपटीशन में हिस्सा ले रहे हैं, तो मैंने कहा क्यों नहीं. तब कुछ पता ही नहीं था कि मतलब लाइक यू नो ये मीडियम क्या है, कैसा है, शेक्सपियर क्या है, तो वो मेरा, लेकिन जैसे मैंने कहा आई कंसिडर माई सेल्फ प्योर लकी कि वो तो ओथेलो मेरा पहला प्ले रहा. बाद में धीरे धीरे उनका मतलब ऑलरेडी एक ग्रुप था, ये जो सब सीनियर लोग थे विजय केंकरे होंगे या उनके फादर दामू केंकरे या राजीव नाईक या अजीत भुरे, राकेश सारंग, ये सब जो मेरे सीनियर लोग थे उनका ऑलरेडी अंतरनाट्य नाम का ग्रुप था. तो मैं नेचुरली एक पैशन थी थिएटर के लिए सब में, तो एक लाइक माइंडेड पीपल व्हेन यू मीट लाइक यू नो यू कम टुगेदर यू कम क्लोज, तो वैसा ही कुछ मेरे बारे में हुआ. मैं भी अंतरनाट्य का एक बहुत ही सक्रिय हिस्सा बन गया. और फिर हमने कुछ साल बाद हमने लाइक यू नो आवर जो थिंक टैंक था अंतरनाट्य का, तो वी लाइक टू लाइक ऑफ कोर्स ये एक बात है कि हम लोग एक्सपेरिमेंटल लेवल में करते थे, नॉट कमर्शियल, नॉट वेरी बिग, जैसा अभी हैमलेट है बहुत ही बड़े पैमाने पे है वैसा नहीं, लेकिन फिर भी एक्सपेरिमेंटल को लेके बहुत ही बड़े पैमाने पे, क्योंकि तब तक ऐसा कोई सोच के ऐसे कोई सोच से अलग अलग लाइक यू नो वर्ल्ड थिएटर हमें मराठी में करना है, या हमने शूद्रक का मृच्छकटिंगम जो संस्कृत क्लासिक है वो भी किया हमने, या गैलियो जैसा प्ले किया, तो अलग अलग मतलब कि एक्सपेरिमेंट करना है मराठी के लिए और हमें भी उससे कुछ सीखना है और जो अभी तक हुआ नहीं वो करना है. तो लकीली मैं उस ग्रुप के साथ जुड़ गया. तो ओथेलो के बाद में मैकबेथ किया, फिर बाद में कुछ सालों बाद मिडसमर नाइट्स ड्रीम जो ऐन वसंतात अर्ध्यारात्रि करके हमने किया मराठी में, और उसके अभी बहुत सालों बाद ये हैमलेट का हुआ है. तो शेक्सपियर के बारे में ऑफकोर्स तब तक पढ़ा भी था, तब तक उनके प्लेज के बारे में, उनके प्लेज और अंतरनाट्य से जुड़ने के बाद लाइक यू नो बहुत कुछ चीज़ें मालूम पड़ी थी और धीरे धीरे करता भी गया, तो ग्रेटनेस तो ऑफकोर्स शेक्सपियर का, शेक्सपियर की क्या है वो पता चल गई थी. लेकिन एक है कि शेक्सपियर का प्ले और वो भी हैमलेट विच इज सपोज टू बी द ग्रेटेस्ट ट्रेजेडी ऑफ लाइक यू नो द वर्ल्ड और ग्रेटेस्ट प्ले सम क्रिटिक्स से ऑफ शेक्सपियर्स, तो वैसा प्ले एक तो हो रहा है, दूसरी बात चंद्रकांत कुलकर्णी सर इसे डायरेक्ट कर रहे हैं, तीसरी बात जी मराठी इतने बड़े पैमाने पे मतलब वो करने वाले जी मराठी प्रेजेंट्स हैं, फिर जिगीशा अष्टविनायक जो जिन्होंने काफ़ी साल तक एक बहुत ही स्टैंडर्ड जैसा हम कहते हैं कि वो थिएटर के मतलब प्रोडक्शंस दिए हैं, उनका एक नाम है, उनका एक रुतबा है, एक गुडविल है उनके बैनर का, तो जैसा वाड़ा चिरेबंदी अभी उन्होंने किया था, तो ये सारी चीज़ें ऐसी थी कि लाइक यू नो इट वॉज ना कहने की या कोई मतलब गुंजाइश ही नहीं थी, देर वॉज नो चांस. और फिर जैसा मैंने कहा कि अगर मुझे क्लॉडियस तो ऑफकोर्स इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, बट अगर मुझे चंदू शायद दूसरे किसी पार्ट के लिए विच इज़ नॉट दैट इम्पॉर्टेंट, फिर भी मैं ऑफकोर्स हाँ कहता बिकॉज इस प्रोजेक्ट के साथ जुड़ जाना मेरे लिए बहुत ही ज़रूरी था, बहुत इंपॉर्टेंट मुझे लगा, क्योंकि ऐसे प्रोजेक्ट बार बार नहीं आते एक्टर के लिए, या मतलब मुझे तो लगता है कि जैसे कुछ हमारे सीनियर जैसे दिलीप प्रभावकर साहब ने कहा कि अरे शायद मराठी थिएटर में ऐसा कोई प्ले मैंने देखा नहीं है इस बड़े पैमाने पे, सो कमिंग फ्रॉम हिम लाइक यू नो इज़ अ वेरी बिग कॉम्प्लीमेंट. सो ऐसे प्रोजेक्ट के लिए अगर मुझे मतलब मैं तुम सामने से जाके कहूँ कि यार मैं स्ट्रगल करूँ, लेकिन अगर मुझे सामने से ऑफर हो रहा है और वो भी ये पार्ट हो रहा है, तो ना कहने की कोई गुंजाइश ही नहीं थी. बस एक ही था जैसा आप कह रहे हैं कि इट इज़ डिफ़िकल्ट, इट इज़ डिफ़िकल्ट, इट इज़ नॉट एन ईजी लाइक यू नो प्ले टू डू. एक तो ये तो पूरा बैगेज था ही कि शेक्सपियर हैमलेट ये. अब ऐसा है कि ये जो शेक्सपियर ने जो मतलब पूरा वर्स में लिखा है, फ्री वर्स में लिखा है, और इन्होंने इसको नाना जोक साहब ने ट्रांसलेट किया है, लेकिन ये जो हम स्क्रिप्ट यूज़ कर रहे हैं वो है 60 साल पहले लिखा हुआ. सो यू कैन इमेजिन कि आज अभी इट्स अ वेरी सैड पार्ट दो कि हम मतलब वाई लाइक मातृभाषा, हम कोई भी लैंग्वेज ठीक से बोलते नहीं है. मतलब अगर हम एक सेंटेंस बोले तो देखिए हम एक सेंटेंस बोले, मैं वाक्य नहीं कहूँगा, तो मतलब ऐसे अभी सब
की भाषा ऐसी हो गई है ना कि किसी एक भाषा के लिए, जैसा मैंने कहा कि बहुत ही दुख की बात है, लेकिन हमें ही मतलब हमारे लिए कोई स्वाभिमान की बात नहीं रही। जो अगर अपनी भाषा है उसको हमने मतलब एक उसके लिए एक प्रयत्न करना चाहिए और हमें अपनी भाषा में ही बोलने की मतलब कोशिश करनी चाहिए, बोलना चाहिए, बट अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं होता। तो भी ये तो है कि ये मराठी है और मैं मराठी मीडियम से हूँ, मेरी मराठी बहुत अच्छी है, मैं मतलब एक गर्व के साथ कहता हूँ, लेकिन फिर भी ये 60 साल पहले की मराठी है जो हम आजकल बात नहीं करते। वैसे जो हम बात नहीं करते, अगर मैं ऐसी बात नहीं करता हूँ तो ये डायलॉग्स मुझे बोलने हैं और उसका जो मतलब है, उसके पीछे बिटवीन द लाइंस है, उसके पीछे जो उसका मीनिंग है वो ऑडियंस तक पहुँचाना है, तो वो कैसे करना है। तो आई थिंक दैट वाज अ वेरी वेरी बिग चैलेंज, बिकॉज जब आप प्ले देखेंगे तो पता चलेगा कि ये, जैसे मैंने कहा, ना तो हम वो शब्द आजकल इस्तेमाल करते हैं, ना तो इतने बड़े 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 वाक्य हम इस्तेमाल करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं उनके लिए एक बहुत मेहनत करनी पड़ी, उसके लिए चंदू सर ने और मतलब बहुत मेहनत की हम सब ने। और इसलिए मतलब कैसा होता है कि अगर प्ले में अगर कोई एक मॉडर्न प्ले हो और अगर मुझे कोई सपोज़ थोड़ा सा एडजस्ट करना है, एक हाथ वर्ड यहाँ वहाँ, तो मैं कर सकता हूँ, लेकिन 60 साल पहले का वर्ड नहीं कर पाएंगे। तो ये बहुत ही अहम मुद्दा था कि लैंग्वेज के लिए, भाषा के बारे में, तो उस पर काफ़ी हम सभी ने मतलब चंदू सर ने मेहनत हमसे करवाई और वो बहुत ज़रूरी था। उसके बाद में जैसा मैंने कहा कि ये जो प्ले है, ये जो कैरेक्टर है, ये एक शेक्सपियर की कोई भी मतलब चीज़ एक सीधी लाइन में कभी नहीं जाती। या तो आपको लगता है कि अरे ये तो ऐसा है, लेकिन अगर आप बाद में देखते हैं कि अरे नहीं नहीं ये तो इसमें ये भी है, अरे हाँ, फिर बाद में लगता है दो तीन, अरे नहीं अरे ये तो ये भी मीनिंग है। तो इतना अंदर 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 कॉम्प्लेक्सिटीज जो है, अगर हैमलेट की आप स्टोरी देखेंगे, कहानी देखेंगे, तो भैया ये आप कहेंगे तो रिवेंज ड्रामा है, इसमें क्या है ये, भैया मैं जो है हैमलेट के पिताजी का मैंने खून किया हुआ है और हैमलेट मुझसे बदला लेता है, मुझे मार देता है। लेकिन वैसा वो नहीं है, लेकिन उसके पीछे जो इतनी इंट्रिकसीज है, इतनी कॉम्प्लेक्सिटीज कैरेक्टर के बारे में और लाइफ के बारे में जो शेक्सपियर जो मतलब इंसाइट दे जाता है, वो आज भी रिलेवेंट लगता है लोगों को, लोगों का जो रिस्पॉन्स हमें मिलता है उससे पता चलता है। तो ये एक था कि ऐसा प्ले कर रहे हैं जो ऑल ओवर द वर्ल्ड, लेकिन वर्ल्ड रिनाउंड है, ऐसी लैंग्वेज आपको करना है, ऐसी लैंग्वेज का इस्तेमाल करना है उसमें, और ऐसा नहीं लगना चाहिए कि 60 साल पहले की लैंग्वेज है लेकिन वो लैंग्वेज आज की उस कैरेक्टर की लगनी चाहिए। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि मैं बाहट करके बोल रहा हूँ, वो उस कैरेक्टर क्लॉडियस की वैसी लैंग्वेज लगनी चाहिए। तो एक डेफिनेटली उसके लिए एक कुछ हमने बहुत मेहनत की, उसकी बॉडी लैंग्वेज, अगर ये सोशल प्ले होता तो बात अलग है, ये शेक्सपियरियन प्ले है, उसकी बॉडी लैंग्वेज एक अलग होती है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं उस पर काफ़ी काम किया और बिकॉज ऑफ आई थिंक चंदू सर ही मेड इट लाइक यू नो वेरी इजी, दो इट वाज लाइक रियली रियली डिफिकल्ट। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच फॉर स्पीकिंग टू अस एट डायलॉग एट नेशन नेक्स्ट। सब्सक्राइब टू नेशन नेक्स्ट यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन टू गेट रेगुलर अपडेट्स फ्रॉम नेशन नेक्स्ट। ऑल्सो लाइक नेशन नेक्स्ट फेसबुक पेज एंड फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम एंड ट्विटर।